कफ के लिए कफ सिरप से भी ज्यादा नेचुरल और पावरफुल रेमेडी जो खांसी को नेचुरली दूर करेगी। इसके लिए हमें चाहिए 8 से 10 तुलसी के पत्ते, 1 दालचीनी, 3 से 4 काली मिर्च और थोड़ा सा गुड़। एक बर्तन में 2 कप पानी ले, ये सारे इंग्रेडिएंट्स को उसमें डाले और मिला ले। याद रहे दालचीनी के छोटे छोटे टुकड़े करके डाले। इसे अच्छे से उबाले जब तक ये आधा ना हो जाए और इसे हल्की हल्की चुस्कियों में फिर पिए। तुलसी नेचुरली एंटीबायोटिक है जो लंग्स को स्ट्रॉन्ग बनाती है। दालचीनी थ्रोट में होने वाले इन्फेक्शन से बचाती है। काली मिर्च जो बलगम बन रहा है उसे बाहर फेंकने में मदद करती है। गुड़ गला स्मूथ करता है और इम्यूनिटी बढ़ाता है। काफी कफ सिरप में अल्कोहल होता है जो आपको सुस्त बनाता है, इसलिए आयुर्वेद को चुने और ऐसी हेल्दी टिप्स के लिए हमें फॉलो जरूर कीजिए।